जाएगा इतनी जल्दी वो भी. आई थिंक इट्स नॉट इवन 5 days राइट नाउ एंड वी रीच 81 million. दैट इज आई कांट इवन एक्सप्रेस. ओके, किस तरीके का रिस्पांस आप सबको मिल रहा है अगर आपकी अगर सबको मतलब कि ऐसा मतलब कि हमारे मैसेजेस भरे पड़े हैं और टिकटॉक की इतनी वीडियोस हैं और हर प्लेटफॉर्म पे नंबर वन है इस टाइम फिलहाल और इतना लोग प्यार कर रहे हैं. मैंने मतलब कि सच्ची हमने कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा हो जाएगा इतना हो जाएगा. बट बहुत बढ़िया हो रहा है. जो मुझे टच किया हो कॉम्प्लीमेंट. ऑनेस्टली दिस इज माई फर्स्ट एक्टिंग एवर. दिस इज द फर्स्ट टाइम आई हैव एक्टेड. सो एज एन एक्टर I was waiting for appreciation for how my performance is and how people, if people are liking it or not. So the only compliment, the best compliment for me was that everybody said that aap Akshay sir ke saath the and first time aap kaam kar rahe the and they felt that it was real, it was organic. Like that's according to me, that's the purest compliment. No, what was the बहुत कुछ. आई थिंक मुझे और शूट करना है उनके साथ टू कीप लर्निंग एंड टू कीप ग्रोइंग. बट अ लॉट ऑफ थिंग्स आई थिंक हिज स्टार्टिंग फ्रॉम हिज लाइफ स्टाइल. द ही इज़ वेरी पंक्चुअल. सुबह 4 बजे शूट स्टार्ट हो जाता था. सुबह के 4 बजे शूट डॉट स्टार्ट हो जाता था एंड वो मुझसे पहले सेट पे होती थी. तो मुझे ना सेकेंड डे से जल्दी होती थी कि मैं पहले पहुँच जाऊँ भाग के सेट पे. एंड I like the fact that वो vanity van जाते ही नहीं है. Once he's on the set, he's always interacting with the crew, with the cast, everybody. Like he's there. He's there in the entire moment. He doesn't go back to his vanity. And what I learned the most from him was that he told me कि just be in the moment, यार. Like don't think so much. Don't just think कि आसपास कोई नहीं है. And just be here. Just be in the moment. And he didn't used to like he used to guide me wherever I needed him to guide me. But बहुत free flowing था. like उन्होंने मुझे कभी भी ऐसे नहीं रोका या कुछ बोला कि ये मत करना या ये मत करना मैं ऐसे करूँगा. I think he was the one who was mostly telling me because he knew that I was the new one. So he was like तू जो करेगी I'll take it and I'll receive it and I'll give it back to you. So that was the most beautiful part. Nobor, what was the reaction of Priti? On watching the video. Yeah, on watching on everything, on shooting with Akshay, because she's also done films with him. So Kriti has a habit of like कुछ positive भी बोलती है मुझे. तो because she is very protective and she's also like my छोटी मम्मी. So she has this tendency कि कुछ ना compliment के बीच में भी एक slip in कर देती है negative कि आगे से इस चीज़ का ध्यान रखना. But so I was very scared. I didn't contact her after my video. I thought कि खुद ही करेगी जो करेगी because she's shooting in Mandawa right now. So she sent me a long text on my phone and there was nothing wrong in it, nothing negative in it. And she just said that I loved it, noobs, and she was like, I'm so proud of you, and that's it. I was really happy. जितना थैंक्स करें अक्षय बाजी का पहले तो वो कम है. ओके, और नुपुर जी का भी. और अक्षय बाजी का मतलब क्या, हमने हमें आज तक नहीं पता लगा कि उन्होंने हमारे साथ गाना क्यों किया. हमें आज तक नहीं समझ आया ये बात. हम पूछते भी उनसे कि सर आपने क्यों किया, कहते नहीं बस बाद में बताएंगे क्यों किया. तो हमें नहीं पता लगा कि अक्षय भाई ने हमारे साथ गाना क्यों किया. बट इतना सपोर्ट किया उन्होंने, हम सोच भी नहीं सकते. I think it's only the beginning. It's just been 4 days from the release of Filhal, but Filhal main ye cheez bahut enjoy kar rahi hu and I'm just feeling very happy and very blessed that people are liking it so much. And it's, you know, like I like the fact that people are relating to every, like the lyrics, har ek ek cheez pe dhyan ja raha hai logo ka, and they are complimenting every person in the team, which I feel is very important because
फिलहाल वुडंट हैव बीन पॉसिबल अगर एक भी इंसान इस टीम में जो है वो नहीं होता. प्राग, आपको और जानी आप दोनों को लगता है आपने एक माइलस्टोन अचीव करा है क्योंकि आप लोग पंजाब से हैं और कहाँ बॉम्बे में आके इतना बड़ा नाम जो आपने कमाया है, कभी सोचा था अपने ड्रीम को लिव करें? अरे मुझे तो अभी भी यकीन नहीं हो रहा कि ये कुछ हो गया है और हाँ तो मतलब बड़ी खुशी हो रही है पर यार कि इतना ज़्यादा रिस्पांस मिल रहा है बिकॉज हमने पहले पछताओगे किया था तो हमें ये डर था कि पछताओगे को मतलब ब्रेक करना ही बहुत बड़ी बात थी तो मुझे लग रहा है कि वो हो गया है थोड़ा सा तो बहुत खुशी हो रही है. मैं सारी टीम ने बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया था और बहुत खुशी है. दैट्स इट. मैंने ये सेट की ये जो कहानी है फिलहाल की वो बहुत थोड़ी इट शुड बी टर्न इनटू अ फीचर फिल्म. वो स्टोरी जो हम और देखना चाहते हैं, कैरेक्टर्स को और डेल करना चाहते हैं, व्हाट व्हाट्स योर रिएक्शन ऑन दैट? ऑनेस्टली आई आल्सो हैव बीन लाइक फ्लडेड विद अ लॉट ऑफ ट्वीट्स एंड आई आल्सो रेड अ लॉट ऑफ ट्वीट्स वेयर दे लाइक अ लॉट ऑफ पीपल सेड दैट मैम आपने जो ये 5.5 मिनट में स्टोरी जितनी दिखा दी है वो तो आजकल बहुत सारी फिल्म्स में भी नहीं देखने को मिलती इतनी कहानी जितनी आपने 5.5 मिनट में दिखा दी है. तो लेट्स होप मैं तो आई एम जस्ट अ कैरेक्टर इन इट एंड जैसा ये लोग डिसाइड करें अगर आगे कुछ करना है तो. अच्छा रुको, जब आपको मालूम पड़ा कि अक्षय शर्मी है तो क्या रिएक्शन था उस वक्त आपका, क्या क्या फीलिंग्स थे? हाउ डिड दिस हैपन इफ यू कैन शेयर दिस थिंग? Nobody knows how it happened. I actually met Jani and Arvinder sir. Jani had seen me on Instagram. Yes. Jani spotted me on Instagram and that's how he reached out to me and we met. And tab tak sirf inhone mujhe bataya tha ki ek project hai, ek gana hai and this is a music video and we wanted to be a part of it. And maine gana suna. एंड मुझे गाना ही उस दिन लाइक हमने लाइट्स ऑफ कर दी थी उस रूम में एंड स्पीकर ऑन किया एंड आई वाज लाइक बहुत अच्छा गाना है एंड आई वांट टू डू दिस. एंड तब तक वाज इट डिसाइडेड कि अक्षय सर हैं तब तक नहीं उसके तब तक आई थिंक दे आल्सो डिडंट नो कि अक्षय सर कर. या सो देन आई मीन ऑफ कोर्स अक्षय सर वाज देयर फर्स्ट बिगेस्ट चॉइस बट आई थिंक तब तक उनका कंफर्मेशन नहीं आया होगा. And they were looking for a girl. And then जब मुझे उसके बाद कॉल आया था पहले तो कि आप हो इसमें, I got really happy. Then when they told me this, to be honest, अक्षय सर का तो I didn't believe it. Till the time I reached the set, I met him for the first time because at that the first day of shoot was the first time I ever met him. Like I've never even bumped into him at a party or a screening, never ever. So that was the first day I met him. That was the point when I realized ki haan ye ho raha hai and yeah I abhi bhi mujhe believe nahi ho pa raha. Acha aap log dono se jana chahunga ki jab song leak rahe the us waqt ka mind mein tha ki Akshay Sharma Nupuri hogi ki koi aur tha? Nahi bhai, uske baad ye song maine humne bahut pehle banaya tha, 1 saal pehle banaya tha ye. To jab hum likha tha to fir pehle cast hum kuch aur soch rahe the. Fir humne Azim hai hamare dost hain Dharma se na unko sunaya. फिर उनकी वजह से बहुत चीज़ें हुई. हाँ अजीम की वजह से बहुत चीज़ें हुई. अजीम ने ही ये सारा कुछ प्लान किया तो हमने ये कभी नहीं सोचा था, सोच सकते नहीं थे कि अक्षय पाजी के साथ कभी ज़िंदगी में काम करेंगे तो कभी नहीं सोचा था गाना लिखते वक्त. अजीम का बहुत बड़ा हाथ है इसमें, बहुत बड़ा हाथ है. मैं भी इनसे अजीम के थ्रू मिली हूँ. मैं पहले अजीम से मिली थी एंड आई थिंक इनको मेंशन किया हुआ था और आपने भी मेंशन किया हुआ था अबाउट मी एंड देन इट हैपेंड. बिकॉज हमें लगता था ना कि अक्षय पाजी की तो जरूरत उनको जरूरत नहीं है करने की पर उन्होंने किया हमारे लिए मतलब इस जिंदगी में इससे बड़ी बात नहीं. अक्षय पाजी को गाना बहुत पसंद था, बहुत ज्यादा पसंद गाना था. केसरी की शूट पे सुनाया था उनको, तेरी मिट्टी में शूट जब करने गया था तब उनको मैंने सुनाया था थोड़ा सा एंड ही लव्ड द सॉन्ग. फिर उसके बाद से उन्होंने फिर उसके बहुत देर बाद रिस्पांस दिया, कहते भी मतलब वो खुद बैठे हैं कॉन्सेप्ट पे कि ये होना चाहिए, नहीं नहीं ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए. बहुत ज़्यादा हमारी सीटिंग्स के बाद ये जो हमने आपको पेश किया है तो वो निकली चीज़. आपके दोनों जो गाने बड़े पछताओगे इन फिलहाल, मतलब सिंगल्स
आते रहते हैं, अभी तो सिंगल्स का तो ऑफिस से शुरू हो गया, लेकिन जो एक स्टोरी जो एक होती है वो दो चार मिनट में जो कहानी बतानी है, तो भले पछतावे में फिलहाल हो, एक बड़ी टचिंग और इमोशनल स्टोरी है। सो व्हाट यू वांट टू से अबाउट, बिकॉज़ ये आजकल सिंगल्स बन जाते हैं, बना देते हैं लोग, कोई ना स्टोरी ना कुछ, लेकिन ये एक स्टोरी का भी चैलेंजिंग पार्ट पूरा करना, व्हाट यू वांट टू से अबाउट ये, हमें लगता, मुझे लगता है कि ये सारा क्रेडिट जाता है हमारे डायरेक्टर अरविंदर खैरा को, बिकॉज़ वो उनकी चीज़ें हैं सारी। मैं गाना लिखता हूँ, ये बनाते हैं, म्यूज़िक बनाते हैं, गाते हैं, वो उसके पीछे फिर उनकी उनका हार्डवर्क होता है कि क्या होना चाहिए, कि एक तीन मिनट में या चार मिनट में तुम्हें एक पूरी फिल्म दिखनी चाहिए। सो ये सारा वो मास्टरमाइंड हुई है, उनका थैंक्स है उस चीज़। एंड ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट रेप्यूटेड डायरेक्टर्स ओवर देयर। सो मन भरिया किस्मत पछताओगे एंड आप पंजाब के गाने बोलो, उन्होंने किए हैं सारे, हमारी टीम। Hopefully soon. I'm actually glad that I took my time to do my first also, because मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरा first जो भी step होगा industry में will be opposite a superstar. And honestly, I think patience pays well. And I want to wait for the right. I'm going to pick up the right thing. That's it. So you haven't signed anything official, Kushal? I haven't locked anything yet. Not signed anything yet. But yeah, I'm in talks with a few people. Like a lot of people have approached me after the song for the performance and stuff. And I'm just glad. But I'm going to take my call aram se. I don't want to rush into it, because this career for me, it's about longevity. I don't want to just jump into it. I want to be there. What are the tips that you got from Kriti, being a protective sister? What's a guide check hota hai ki ye karna ye nahi karna, what was that? सो उसने मुझे पहले बहुत गाइड किया हुआ है, जब पहले इस फिलहाल से पहले कुछ कुछ चीज़ें जो आई थी, शी यूज़ टू बी लाइक के नुपुर, आई यू श्योर, लाइक यू नो, जस्ट बी श्योर दैट यू वांट टू डू समथिंग, एंड यू जस्ट डू समथिंग दैट यू आर 100% फीलिंग फॉर, अदरवाइज यू नो सोसाइटल प्रेशर या आपसे लोग पूछते रहते हैं या इसका ये चल रहा है उसका ये चल रहा है, बहुत बार हम कुछ चीज़ें कर लेते हैं जो हमको लगता है कि नहीं यार मुझे इससे बेटर डिजर्व करती हूँ, बट टाइम की वजह से हम ये कर लेते हैं। सो शी वॉज ऑलवेज देयर इन दैट सेंस, एंड आई एम रियली ब्लेस्ड अबाउट दैट दैट शी वॉज देयर। जब भी आई यूज टू गेट अ लिटिल स्ट्रेस्ड और आई यूज टू फील कि ये कर लेती हूँ, एंड इन माई हार्ट आई न्यू समवेयर आई शुडंट डू इट, शी वॉज देयर टू गाइड मी, शी वॉज देयर टू हेल्प मी टेक अ स्टेप बैक। बट वेन दिस केम इन दैट टाइम, तो इट वॉज लाइक फॉर मी, फॉर हर इट वॉज लाइक अ थिंग कि लाइक सोच भी मत, ऑफकोर्स यू शुड डू इट। एंड honestly when I heard this song, I also got to know the story. I felt this, it's not just a song, yeah, there's so much, jaise aapne kaha ki story itni hai ki movie ki, yeah, I knew ki it's not just a song where I'll just be a pretty face. I wanted something more than that, and I wanted something where I can emote, and thank you guys for giving me. Last question, kya tumhe acting aana chahti thi, kyunki Kriti ne to kaha ki wo project chhod ke engineering ki padhai chhod ke unka man badal gaya, kya aapka bhi man badla ya mera bachpan se hi aana chahti thi? Nahi, main bachpan se actually meri family mein koi bhi acting se hai nahi, so Kriti was the first person from our family for acting. तो किसी का भी बचपन से नहीं था। आई ऑल्सो लाइक कम्प्लीटेड माई स्टडीज़ एंड मम्मा हैड दिस थिंग दैट दोनों को जी मैट देना है, अच्छा स्कोर लेकर आना है, बिकॉज इट्स वैलिड फॉर 5 years। सो देन शी वाज लाइक ठीक है फिर तुम्हें मैं बॉम्बे भेज सकती हूँ। सो कृति ने भी जी मैट दिया, आई ऑल्सो गेव जी मैट, गॉट गुड स्कोर्स एंड केम टू बॉम्बे। आई डिड अ डिजिटल मार्केटिंग कोर्स इन बॉम्बे, एंड वाइल आई वॉज डूइंग इट There were one two people who approached me for acting, and at that point I was like, I don't know whether I want to do acting, I've never thought about it, but I in my life I've always been a person who likes to explore, like I've never planned things, I'm not a planner, I go with the flow, it's always been that. So I decided to do some workshops because I wanted to see ki main kar bhi sakti hu ye ya nahi kar sakti hu, mujhe pasand aa raha hai ya nahi aa raha hai। And workshops करते time मुझे realize हुआ कि I like being in front of the camera, I like emoting, I like living a character, I like living real emotions. So that's it. Thank you. When can we have the third collaboration with Paji? Is there any plans? कोई और गाना सुनाया? Surprise है भाई. Surprise है भाई, बहुत थोड़े दिनों में पता लग जाएगा आपको। ये तो मुझे भी जानना है। क्या sorry? जो
सिंगल्स के थ्रू आएगा कि मूवी के थ्रू आएगा? मतलब विद इन विद इन अ वीक यू विल गेट द सरप्राइज. क्या थैंक यू सो मच. आई एम सॉरी सॉरी हम लेट हो गए. सॉरी. थैंक यू सो मच. या.